ऑनलाइन किसान चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। नमस्कार किसान भैया, ट्रैक्टर सेल के लिए आ चुका है महिंद्रा अर्जुन 605 DI। ट्रैक्टर बिल्कुल बढ़िया है, साफ़ सुथरा बड़ा ट्रैक्टर है। ट्रैक्टर जो है ये 57 HP कैटेगरी का ट्रैक्टर है। चैनल पहली बार आया, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन दबा दे ताकि जब मैं कोई नया ट्रैक्टर की वीडियो डालूँ तो सबसे पहले देख सके आप। ट्रैक्टर के साथ में फाइबर की छतरी लग रही है। हाइड्रोलिक की क्षमता 2000 kg तक है। पावर स्टीयरिंग, ऑयल के ब्रेक, डबल क्लच का ट्रैक्टर के साथ भी ये म्यूजिक सिस्टम लग रहा है छतरी में। और ट्रैक्टर के आगे वाला पहिया 750/16 के है। 16 और 28 के पिछले वाले टायर है, जो कि अभी 80 से 85% टायर किसान में बच रहे हैं। ट्रैक्टर बिल्कुल सेल्फ स्टार्ट ट्रैक्टर है। ट्रैक्टर ये सहारनपुर उत्तर प्रदेश से सेल के लिए आ चुका है। बैंक मैनेजर का ट्रैक्टर है, जो बैंक में काम करते हैं उनका ट्रैक्टर सेल के लिए आ चुका है। ट्रैक्टर को आप फाइनेंस करा पाएंगे, मात्र 1,65,000 में ट्रैक्टर फाइनेंस हो जाएगा। और ट्रैक्टर डाउन पेमेंट करा सकते हैं। फुल कैश अगर करना चाहें तो आपको देना पड़ सकता है 4,10,000 रुपये। ट्रैक्टर मालिक का नंबर जो है कमेंट करके बता दे, कमेंट में दे दिया जाएगा। ऐसे नंबर देने पे बहुत सारे लोग परेशान करते रहते हैं। ट्रैक्टर 57 HP का है, बहुत ही बढ़िया कंडीशन का है। कमेंट करके बता दे, नंबर दे दिया जाएगा। ट्रैक्टर बहुत ही अच्छा है और दमदार ट्रैक्टर है।